भूखा बंदर सड़क पर चल रहा था। उसके चेहरे पर भूख और थकान साफ दिख रही थी। अचानक उसे एक बड़ा सुंदर केला बागान दिखाई दिया। दूर बागान का मालिक भी खड़ा था। बंदर खुद को रोक नहीं पाया। वो चुपके से केले तोड़कर खाने लगा। लेकिन तभी मालिक ने देख लिया। वो गुस्से में चिल्लाते हुए बंदर के पीछे दौड़ पड़ा। बंदर तेजी से भागा, दूर जाकर पेड़ के नीचे बैठा और अपनी गलती पर सोचने लगा। उसने फैसला किया, अब वो चोरी नहीं करेगा। वो मेहनत करके अपना केला बागान उगाएगा। कुछ समय बाद उसका खुद का बड़ा बागान बन गया। अब वो